ट्रेन में सफ़र करते हुए लोगों की दशा देखते हैं, कैसे कैसे लोग माँ भारती के गोद में मनोरम दृश्य, पर्वतों की छटा ट्रेनों के रास्ते होते हुए देखने में ही बनता है। पर्वतों के बीच से झाड़ियों के मध्य में होती हुई रेल और ट्रेन दोनों एक साथ में रोड कितना भव्य नज़ारा है, कितना सुंदर दृश्य है। अच्छे अच्छे बना के लोग रखते हैं इस जंगल में। ट्रेन जा रही है जंगल पहाड़ों के बीच।